BMW की साइकिल। ये गाइस इस साइकिल में से एक साउंड निकल के बताऊंगा मैं। ये देखो पीछे भी लाइट लगी है और आगे स्विच है, लाइट आगे की लाइट भी है। इसमें से मैं एक साउंड निकालूंगा, इसका साउंड सुनिए ज़रा, है ना। चलिए इसका साउंड देखते हैं। गाइस देखो साउंड। अब सब्सक्राइब कर दो और ऐसी वीडियो के लिए मुझे सब्सक्राइब